तो भाई हमारे शहर जोरा में तो नॉन स्टॉप पानी पड़ रहा है सुबह से। क्या आपके यहाँ पे भी पड़ रहा है? कमेंट करके जरूर बताना। और ये मुझे लगता है कि मानसून की फर्स्ट बारिश है जो एकदम प्रॉपर तरीके से हो रही है सुबह से नॉन स्टॉप, और कितना अच्छा लग रहा है। और ये पेड़ पौधे भी देखो दोस्तों, एकदम हरे हरे हो गए हैं, इतने सूख गए थे गर्मियों में। क्या आपके शहर में भी पानी पड़ रहा है? कमेंट करके जल्दी जल्दी कमेंट करो। और यार कितना अच्छा मौसम लग रहा है। अब तो लोग टिकटोली और पगारा डैम जाएंगे बहुत जल्दी जल्दी।